नमस्कार दर्शक बंधु। आज टॉपिक है 1 मासरू 6 वर्ष पर्यंत पिलांकर थंडा। तो 1 मासरू 2 वर्ष पर्यंत पिलांकु थंडा हेबाटा साधारण कथा, कहीं सेमानक पाखरे रोग प्रतिरोधक शक्ति कम थाए। तेणु नॉर्मली सेमानकु वर्षकरे 4 ରୁ 6 थर थंडा हुए। तेणु ता पई प्रथमे तो आपण घरोई उपाय रे थंडा को प्रतिरोध करने को चेष्टा करंतु। जदि सेथिरे किछि काम न देला तेबे डॉक्टर को देखांतु। मु प्रथमे 1 ରୁ 6 मासर छोट शिशुंकर थंडा विषय कहबी। एते छोट छुआ को थंडा हेबाटा ता पई बहुत कष्टदायक। सेतेबेले छुआ खाई परिबनी। अधिक थंडा हेले छुआ को निश्वास प्रश्वास नेबारे मध्य कष्ट हुए। कफ छाती रे जमाट बांधी जाए। तेणु छुआ बहुत कांदे। तेणु छुआ को थंडा हेबा मात्रे ही तार प्रतिकार करंतु, जहा फल छुआर थंडा बढ़िबनी। जदि छुआ को टिके छिंक हैला बा घुड़घुड़ कला बा आखिरे लेंजरा हो जाउथिबो तेबे जानिबे छुआ को थंडा हेलाणी। छोट छुआ पई सोरिष तेल मालिश गोटे भल उपाय। सोरिष तेल सहित रसुण और कला जीरा को फुटाई देबे। ताकू थंडा करी छुआर हाथ पाद पिठी रे धीरे धीरे मालिश करिवे। आउ जुआणी रसुण रे एंटीवायरल और एंटीबैक्टेरिया ठार लड़ीबार शक्ति थाए। तेणु जुआणी 2-3 चामच आउ 4-5 कला रसुण को भल भाव छेची देबे। तापर ताकू जुआणी को भाजिबे, ता सहित रसुण को पकई दे मधे भाजी देबे। जे पर्यंत जुआणी रो बास्ना न उठी से पर्यंत भाजुथिबे। तापर ताकू गरम थिबा अवस्था रे गुटे रुमाल ले बांधी देबे। छुआ जेतेबेले सोई जाइथिबो सेतेबेले खाली देह रे सेक देबेनी। ता ड्रेस उपरे ता छाती रे सेई रुमाल को आनी सेक देबे। सेटा केते गरम अछि आगे निज उपरे ट्राई करिवे। तापर छुआर पिठी हाथ पाद और छाती रे सेक देबे। एमिति 2-3 थर कले देखिबे छुआर थंडा कमी जिवो। सेक परे से जुआणी बंधा रुमाल को ता मुंड पाखे रखी देथिबे, कारण जुआणी रो बास्ना ता नाक रे बाजिबा दरकार। यह कबाट झरका बंद रखी करिवे। जदि छुआर नाक बंद हो जाउथिबो तेबे सोरिष तेल को छुआर नाक उपरे जेउ जगह रे चषमा रहे सेटारे घसीबे। देखिबे नाक खोली जिवो। आउ माँ क्षीर अमृत समान। माँ क्षीर छुआर रोग प्रतिरोधक शक्ति को वृद्धि करे। एंटीबैक्टेरिया और एंटीवायरल ठारू लड़ीबार शक्ति से माँ क्षीर ही पाए। तेणु सही समय माँ को टिके सतर्क रहा दरकार। माँ ठंडा जिनस नड़िया दही इत्यादि खाइबे नहीं। जेतेबेले छुआ को ठंडा हेइथिबो, छुआ को अधिक ठंडा हेले से क्षीर टाणी खाई परिबो नहीं। सही समय आउ डेरी न करी शीघ्र डाक्तर पाखु नहीं जातु। माँ क्षीर थर्मोमीटर परी काम करे। पिलार पाटी रे माँ स्तन देले जदि गरम लागिबो ताहले जानिबे पिला को ज्वर होईछि। जदि अन्य कारणरू देह गरम लागुथिबो, क्षीर खुआइला बेले माँ स्तन गरम ना लागे तेबे पिला को ज्वर होई नाही बोली जानिबे। तापर कहबी 6 मासरू बड़ पिला को ठंडा काश हेले कोन करिवे। तुलसी पत्र रस आ महू एकत्र सम परिमाण मिसाई दिन में 2 थर देले छुआर ठंडा भल हो जाए। जदि छुआ घुड़घुड़ करुची तेबे अगस्ती पत्र रस बा कला पत्र रस अध चामच ठारू 1 चामच पर्यंत टिके बड़ पिला को खुआइबे। दिन को 2 थर लेखाएं 7 दिन खइले घुड़घुड़ भल हो जाए। जदि छुआ को सर्दी और काश हो छाती रे कफ जमा हो जाए तेबे घीओ को छाती रे मालिश करी ता उपरे अरख पत्र सेक देले भल काम दी थाए। अगस्ती पत्र रस को 1 चामच पियाइले कफ बांती होई बाहरी जाए। जदि छुआ को काश हेउथाए तेबे बासंग पत्र रस और महू सम परिमाण दिन में 2 थर देले काश भल हो जाए। थालकुड़ी पत्र रस और सैंधव लवण दिन में 2 थर देले मध्य काश भल हो जाए। जदि छुआर तंटी व्यथा हेउथिबो बा से गार्गलिंग करि पारु, जदि से गार्गलिंग करि पारुथिबो माने 1.5 वर्ष बा 2 वर्ष छुआ, ताहले उषुम पानी आ लुण ताकू 2-3 थर कुली करिया पई देले तंटी व्यथा भल हो जाए। जदि अति छोट छुआर आखिरे लेंजरा हो जाउथाए बा आखि जोड़ी जाउथाए तेबे मार क्षीर आखिरे पकाई देबे, ताहले भल हो जिवो। जदि छुआ बड़ हो जाइथिबो आ से काढ़ा पी पारुथिबो तेबे ताकू जुआणी जीरा अदा रे काढ़ा तैयारी करी पीवा को दियंतु। एई सबु सरल घरोई उपाय गुड़िक करंतु। छोट पिला मानकु ठंडा काश जनित भाइराल संक्रमण रक्षा करंतु। मो भिडियोटी आपण मानकु भल लागियो बोली मु आशा करूछि। तेणु आपण माने मो भिडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करंतु। आउ मो भिडियो रे केउ रोग संबंध रे जानिया पई चाहूचंती मते